चैंपेनर भारत के गुजरात राज्य के पंचमहाल जिले में स्थित एक ऐतिहासिक नगर है। प्राचीन चांपानेर नगरी 12 वर्ग मील में बसी हुई थी। चांपानेर को राजा चंपाभील ने बसाया था। वह एक शक्तिशाली राजा थे। इन्होंने 1300 भगोड़े राजाओं से युद्ध किया था। पावागढ़ की पहाड़ी पर एक दुर्ग भी था जिसे पवनगढ़ या पावागढ़ कहते थे। राजा चंपाभील ने ही चांपानेर का किला बनवाया था। यह दुर्ग नष्ट होने की कगार पर है, लेकिन भील और कोल आदिवासियों की कुलदेवी माता कालिका का मंदिर अभी भी यहीं सही सलामत है। 1405 ईस्वी में खिंचियों ने राजा चंपाभील के बाद चांपानेर पर अधिकार कर लिया। चांपानेर की पहाड़ी समुद्र तल से 2800 फुट ऊंची है। इसका संबंध ऋषि विक्रमादित्य से बताया जाता है। चांपानेर का संस्थापक गुजरात नरेश वनराज का चंपा नामक मंत्री था। चांद बरौत नामक गुजराती लेखक के अनुसार 11वीं शती में गुजरात के शासक भीमदेव के समय में चांपानेर का राजा मामगौर तुअर था। 1405 में खींचियों ने चांपानेर पर अधिकार कर लिया। 1484 में महमूद बेगड़ा ने इस नगरी पर आक्रमण किया और वीर राजपूतों ने विवश होकर अपने प्राण शत्रु से लड़ते लड़ते गंवा दिए। रावल पतई जय सिंह और उसका मंत्री डूंगरसी पकड़े गए और इस्लाम स्वीकार न करने पर मुस्लिम आक्रांताओं ने 17 नवंबर 1484 में उनका वध कर दिया। इस प्रकार चांपानेर के 184 वर्ष के प्राचीन राजपूत राज्य की समाप्ति हुई। 1535 में मुगल बादशाह हुमायूं ने चांपानेर दुर्ग पर अधिकार कर लिया, पर यह आधिपत्य धीरे धीरे शिथिल होने लगा और 1573 में अकबर को नगर का घेरा डालना पड़ा और उसने फिर से इसे हस्तगत कर लिया। इस प्रकार संघर्षमय अस्तित्व के साथ चांपानेर मुगलों के कब्जे में प्राय 150 वर्षों तक रहा। 1729 में सिंधिया का यहाँ अधिकार हो गया और 1853 में अंग्रेजों ने सिंधिया से इसे लेकर बम्बई, वर्तमान मुंबई प्रांत में मिला दिया। वर्तमान चांपानेर मुस्लिमों द्वारा बसाई गई बस्ती है। राजपूतों के समय का चांपानेर यहाँ से कुछ दूर है। गुजरात के सुल्तानों ने चांपानेर में अनेक सुंदर प्रासाद बनवाए थे। ये सब अब खंडहर हो गए हैं। हलोल नामक नगर, जो बहुत दिनों तक संपन्न और समृद्ध नगर रहा, चांपानेर का ही उपनगर था। इसका महत्व गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह की मृत्यु के पश्चात 16वीं शती समाप्त हो गया। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।